अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और आसान रेसिपी। बड़े ही आसान तरीके से बताएंगे मोमोज़ बनाने का तरीका। तो इसको इसकी सॉस भी बनाएंगे बड़ी ही मज़े की। जितनी मज़े की ये सॉस होगी और इसकी स्टफिंग होगी उतने ही ये मज़े के बनेंगे। तो हर चीज़ बड़ी डिटेल के साथ हम आपके साथ शेयर करेंगे। बहुत ही अच्छे तरीके से अंदर तक कुक हुए हुए मोमोज़ किस तरह से बनते हैं और इनकी सॉस किस तरह से बनती है और इनके अंदर जो फिलिंग है, स्टफिंग है, वो किस तरह से मज़े की बनेगी और बहुत ही अंदर से जूसी जूसी सी इसकी फीलिंग रहेगी। और इसको बाद में हम फ्राई करके भी आपको बताएंगे कि ये किस तरह से फ्राई करके बनाते हैं। तो सबसे पहले स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए एक बड़ा सारा प्याज लिया है और 6-7 कलियां हैं लहसुन की और 2 सब्ज़ मिर्चें हैं। आप अगर ज़्यादा मिर्चें डालना चाहें तो डाल लें। इसको अच्छा सा चॉप कर लेंगे बिल्कुल बारीक सा। और इसके अंदर ही चिकन ऐड कर दिया है, हाफ़ के जी चिकन है। और इसको डालने के बाद इसके अंदर नमक डाल दिया हस्बे ज़ायका। और ये काली मिर्चें हैं बारीक पिसी हुई 1 टीस्पून डाल दी हैं फुल भर के। और ये है ऑयल डालना चाहें तो ऑयल डाल लें और मक्खन या फिर घी भी डाल सकते हैं। और ये इसके बाद सोया सॉस डाल दिया है 2 टेबल स्पून। और ये सिरका है 1 टेबल स्पून। और ऑयल भी हमने 2 टेबल स्पून डाला था। और ये है कॉर्नफ्लावर 1 टेबल स्पून फुल भर के डाल दिया है और इसको अच्छे से चॉप कर लिया है। और इसको अब हम निकाल लें एक खुले बाउल के अंदर। और इसके अंदर फिर डाल देंगे हमने हरी प्याज बिल्कुल बारीक काट के इसके अंदर डाल दी है। इसका बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। और आप अगर सुरख मिर्चें वगैरह डालना चाहें तो डाल लें, मैंने बिल्कुल नहीं डाली हैं, मुझे इसी तरह से पसंद है। तो ये हमने लिया है मैदा 2 कप्स हैं ये। और इसके अंदर नमक डाल दिया है 1 टीस्पून। और ये है ऑयल, ये हमने 2 टेबल स्पून डालना है ऑयल का। और इसको अच्छी तरह से हमने फोक के साथ ही मिक्स कर लेना है। क्रम्बल सा हो जाएगा तो फिर इसके अंदर पानी डाल के तो इसको गूंदेंगे। पहले हम फोक के साथ ही इसको मिक्स करेंगे। इस तरह से हाथ बिल्कुल भी हाथों के साथ ये आटा चिपकता नहीं है और बर्तन के साथ भी नहीं चिपकता। तो मैं जब भी मैदे को यूज़ करती हूँ, किसी तरह से गूंदना होता है तो इसी तरह से करती हूँ, क्योंकि हाथों के ऊपर बिल्कुल भी ये चिपकता नहीं है, ना ही बर्तन के साथ चिपकता है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और एक अच्छी सी इसकी डो तैयार कर लेंगे, सॉफ्ट सी बिल्कुल रोटी की तरह की डो हमने तैयार करनी है इसकी। ना ही ज़्यादा सख्त हो ना ही ज़्यादा नरम हो। तो डो को अच्छी तरह से गूंद लेंगे। गूंदने के बाद इसको ऊपर से ऑयल लगा के अच्छी तरह से किसी कपड़े के साथ या फिर क्लिंग रैप के साथ इसको कवर करके रख दें। आधे घंटे का इसको रेस्ट दिया है हमने और काम करते रहे, उतनी देर में ये इसको रेस्ट मिल गई। तो इसके हमने 2 हिस्से कर लिए हैं। एक हिस्से के हमने ये बिल्कुल बारीक सी रोटी बेल ली है, जिस तरह से रोटियां बेलते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल बारीक है। जितनी ये बारीक होगी उतने ही अच्छे बनेंगे मोमोज़। और ये हमने ले लिया है एक गिलास। इसके साथ इसको कटर की तरह से काट लेंगे। अगर कटर है आपके पास तो वो ले लें, कोई बड़ा अगर आप बर्तन लेना चाहते हैं कोई बड़ा साइज़ तो वो ले लें। मेरा ये बिल्कुल परफेक्ट है। इसके किनारे बड़े ही शार्प हैं तो इसी के साथ मैंने इनको काट लिया है अच्छे से। तो शेप जो आपका दिल करे वो बना लें। अगर आप अलग अलग पेड़े बनाएंगे तो फिर काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगेगी। इस तरह से मेहनत बहुत ज़्यादा नहीं लगती है, कम लगती है, क्योंकि एक ही बार रोटी बेल ली है और इसको हमने काट के इस तरह से बना लिए हैं। तो अब इसके अंदर हमने एक उठा लिया है पीस। इसके अंदर इतनी ही स्टफिंग रखेंगे जितनी कि बड़ी आसानी के साथ ये साइडों से बंद हो जाए। और इसको अच्छी तरह से हमने बंद कर देना है। अगर पानी की ज़रूरत हो तो पानी लगा लें, मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी, आटा काफ़ी सॉफ्ट है। तो इस तरह से हमने बड़ी आसानी के साथ ये वाली शेप तैयार कर ली है। ये देखें बड़ी आसान सी ये शेप है और मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो आप कोई भी शेप बना लें, इसका टेस्ट वही आएगा। शेप से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ देखने में अच्छा लगता है। ये दूसरा भी मैंने आपको तैयार करके दिखा दिया और एक और तरह से दिखाऊंगी। ये बड़ी आसानी के साथ मिनटों में ये सारे बन जाते हैं। तो इस तरह से इसको रख लें और इस तरह से इसको फोल्ड करें और साइडों से इसको दबा दें अच्छी तरह से और ये इस तरह से कर दें। तो कितनी आसानी से ये हमारे रेडी हो चुके हैं सारे ही, जितने चाहें आप बनाएं। तो इससे काफ़ी ज़्यादा बन जाएंगे इतने मटेरियल से। ये अभी मैंने इतने से बनाए हैं। सबसे पहले हमने जो जाली ऊपर रखनी है उसको अच्छी तरह से आयलिंग कर लेनी है। कढ़ाई रख ली है, पानी डाल दिया उसके अंदर इतना कि ऊपर तक ना आए। ऊपर सारे हमने मोमोज डाल दिए हैं और नीचे से
फ्लेम लगा दी है मीडियम, और इसको हमने 20 से 25 मिनट के लिए पकाना है इस तरह से। दूसरे चूल्हे पे अब हम सॉस रेडी कर लेते हैं, जो इस रेसिपी को के अंदर जान डाल देती है। बड़ी ही मज़े की सॉस बनेगी। ऑयल लिया हमने तकरीबन 4 टेबल स्पून, और इसके अंदर 2 बड़े बड़े कलियां डाल दी हैं लहसुन की, और इनको हल्का सा रेड कर लेंगे। इतना रेड करना है कि ये जले ना। तो ये देखें, हल्की फ्लेम के ऊपर इसको हमने रेड कर लिया है। इसको अब निकाल लेंगे। इसकी बड़ी अच्छी सी खुशबू और अरोमा इस आयल के अंदर आ चुका है, और आयल भी हमारा कुक हो चुका है, कच्चा नहीं रहा। तो इसको हमने निकाल लेना है रेड होने के बाद, और आयल को हमने ठंडा कर लेना है। आयल को जब ठंडा कर लेना है तो इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। ये नमक है 1/2 टी स्पून, और ये चीनी है 1 टेबल स्पून फुल भर के, और ये है 1 टीस्पून गाढ़ा मिर्चें, और ये है केचप। केचप हमने तकरीबन 4 टेबल स्पून डाली है, और ये हमने सोया सॉस डाल दी है 2 खाने के चमचे, और इसके बाद इसके अंदर चिली सॉस डालेंगे 2 टेबल स्पून, और इसके बाद इसके अंदर सिरका जाएगा 1 टेबल स्पून, और इसका इतना मज़े का टेस्ट आएगा। और इसके अंदर ये सेसमी सीड्स डाल दिए हैं 1 टेबल स्पून फुल भर के, और ये है ग्रीन अनियन, इसको भी बिल्कुल बारीक काट लिया है, और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये हमारी बड़ी ही मज़े की सॉस रेडी हो चुकी है, जो कि मोमोज़ के साथ बड़ी ही फिट बैठती है। तो इसको हम रखेंगे साइड पे, और ये देखते हैं हमारे मोमोज़ इतनी देर में बन चुके हैं। ये 25 मिनट हो चुके हैं, इनको बड़े ही अच्छे से फ्लफ़ी से हो चुके हैं, और बड़ी अच्छी इनको स्टीम आ चुकी है। पानी इतना रखना है कि वो इनके साथ टच ना हो, सिर्फ इनके अंदर स्टीम ही हो। तो इसको हमने डिश आउट कर लिया है। बड़े ही मज़े के लगे हैं। अंदर तक इसकी जो फिलिंग है, स्टफिंग है, वो बहुत अच्छी सॉफ्ट सी बनी है, और बड़ी मज़े की है, और सॉस के साथ इसका मज़ा बहुत ही ज़्यादा आता है। तो इस तरह से हमने एक तो आपको बता दिया कि किस तरह से आपने ये स्टीम करके बनाने हैं। 25 मिनट इनके लिए इनफ हैं। तो इसको खाएंगे जब, तो अंदर से इसका जो मटेरियल है, जो इसकी स्टफिंग है, वो इतनी सॉफ्ट है और इतनी जूसी है कि आपको मज़ा आ जाएगा। और ऊपर से भी इसका जो हमने ये जो इसकी मोमोज़ की जो ऊपर वाली लेयर है, ये भी इतनी अच्छी कुक हो चुकी है कि हाथ रुकने नहीं पाएगा। बहुत ही अच्छा मज़ा आया इसको खा के। अब ये दूसरा बैच है, इसको हम फ्राई भी करेंगे बाद में। इसको पहले हमने कर लेना है स्टीम, और फिर इसके बाद इसको हम करेंगे फ्राई। तो स्टीम हो चुके जब 25 मिनट, तो इसको हमने उधर से निकाल के इस फ्राई पैन के अंदर डाल दिया है। तकरीबन 2 से 3 चम्मच डाले थे इसके अंदर ऑयल के, और बिल्कुल स्लो फ्लेम के ऊपर इसको कवर करके रख दिया था, क्योंकि इनके अंदर पानी भी होता है, तो वो पानी रिलीज़ हो चुका है थोड़ा थोड़ा, और ये नीचे से थोड़े थोड़े से पिंक से शेड के हो चुके हैं। तो इनको हमने सिर्फ मैंने एक ही साइड से किया है कुक, और दूसरी साइड ऊपर वाली जो है इस इधर से मैंने नहीं किया। तो ऊपर मैंने इनको निकाल के सॉस डाल दी है, और बहुत ही मज़े के ये भी लगे हैं। दोनों तरह से ही ये बहुत मज़े के हैं। जिस तरह से भी आप बना लें, आपको अच्छे ही लगेंगे, बहुत मज़े के लगेंगे, जूसी और टेंडर, बड़े ही मज़े के। तो इस तरह से आप भी बना के देखिएगा। बहुत ही ज़्यादा मज़े की ये चीज़ बनती है, और थोड़े से पैसों में बहुत सारी बन जाती है। अल्लाह करे आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आए, और आपकी बहुत अच्छी बने। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।